हार्ड। इस बैच में हम लोग पढ़ रहे हैं प्रोज। पाठ का नाम है एथलोटेडर। इस पाठ को लिखा है एही गार्डनर। ह्यूमरस स्टाइल चल रही है, हंसी मजाक वाली भाषा नहीं। तो अभी हम लोगों ने कल क्या पढ़ा एक बार फिर सुनते हैं। ध्यान सुनो, पढ़ा था द राइटर एडॉप्टेड द क्लीवरनेस ऑफ ए कनिंग कैट टू किल द मास्टर इन द कंपार्टमेंट। याद है? तो लेंगे देखो, इन स्पाइट ऑफ एडॉप्टिंग द क्लीवरनेस ऑफ ए कनिंग कैट द राइटर ए जी गार्नर फेल्ड इन हिज मिशन टू किल द मास्टर इन द कंपार्टमेंट। All the efforts which were made by the writer to kill the mosquito in the compartment became useless because the mosquito wanted to play a show match with the writer. As a skillful matador, बात याद है पूरी? As a skillful matador tried his best to protect himself from the attacks of an angry one in the same way. Like a skillful matador, the mosquito was trying his best to protect himself from the attacks of the writer who was like an angry bull. It was clear that the mosquito felt boundless rage in his heart because he had disturbed the comfort of the writer in the compartment. According to the writer, is he gone? The mosquito wanted to play a little sport with him in the compartment. And there was nothing so interesting sport as that which was being played in between the writer and mosquito in the compartment. Because in that sport, like a huge windmill of creature, the writer was running after the mosquito to kill him in the compartment. But in that game, the writer looked totally hopeless and stupid. He was not in position to touch the mosquito in the compartment. So the writer began to read the feelings of the master and came to know that his fellow traveler was not only a mere insect, but it was like an intelligent personality who was challenging the power of the compartment with equal terror in the presence of the writer. On the other hand, the writer A.G. Gardner was not in position to do anything against him. So the writer felt pity in his heart for his fellow traveler. So the writer felt pity in his heart for him. And the thorny plant of superiority, a sequel of wisdom, and the thorny plant of superiority, which was growing in the heart of the writer, was cut down. The writer, A.G. Gardner, was not in position to feel himself superior to the master because the competition, because the match, because the pradvandita which was being played in between the writer and mosquito, the writer was defeated while the mosquito had won. The result was that paranam ye tha ki the writer A.G. Gardner was not in position to feel himself superior to the mosquito. So he decided to adopt the path of mercy. Isliye usne daya ke raste ko apnane ka niraday. Daya ko apnane ka niraday. Jab nahi maar paaye, इतना पर्स में थोड़ा, तो जब नहीं मार पाए तो दया के रास्ते को अपनाए। ये तो यार मजाक हो गया। एक लाइन आपने सुनी होगी बेटा, क्षमा शोभती उस भुजंग को जिसके पास गरल हो, उसको क्या जो दीनहीन खुद स्वयं विनीत सरल हो। पाठक रास्ता पकड़े जा रहे हैं, रास्ते में एक करीवा नाग मिल गया, नाग सांप करीवा नाग फन को खोल खड़ा हो गया। अगर वह कहे कि पाठक जी आप जाओ, मैंने आपको माफ किया, आपके पैर से हमारी पूछ दब गई थी, धूल से दब गई थी, मैंने तुमको माफ किया, आप जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ये बात समझ में आती है भैया विषधर नाग ने पाठक को क्या कर दिया, माफ कर दिया। क्यों? उसके अंदर क्षमता है, चबा लेगा पाठक चले जाएंगे भैरवघाट। हमारी बात समझ
लेकिन एक पंडलवा सांप, पंडलवा सांप जानते हो ना, अरे पानी में जो घूमता है, दैट इज कॉल्ड पंडलवा, या पानी वाला सांप। एक पानी वाले सांप की पूंछ पाटक से दब गई, फावड़ा लेके गए थे कहां, धान के खेत में। अब देखा नहीं, वो धान के खेत से निकल के मेड़ पे आ गया तो पाठक का पैर उसकी पूंछ पे पड़ गया, दब गया। वह भी खिसी आकर के फनखार काट खड़ा हो गया है? अब वह कहे कि जाओ यार पाठक, तुमको मैंने माफ किया, तो लट तुमका माफ करोगे, पूंछ पकड़ के सटक देंगे। नहीं समझे? तो क्षमा उसको शोभती है जिसके पास ताकत हो, जिसके पास विष हो। तो क्षमा शोभती जब आप कुछ नहीं कर पा रहे हो तो कह रहे हो कि अच्छा दया के रास्ते को अपनाया जाए। ये बात तुम्हारी समझ में नहीं है ना? एक चीनिया भर रहता है नानक, खली पहलवान से कहे कि जा यार तुमको मैंने माफ किया, बताइए तुमको समझ आई बात? लंट तो खली पहलवान एक कंटा धर देंगे, घंगन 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 नाचोगे, तो तुम क्या माफ करोगे? तो वही चीज यहां पर जो नहीं मार पाया तो क्या कर रहे हैं कि अब हम आपको मार तो नहीं सकते, लेकिन आगे क्या लिखा समझा रहे। लेखक कहता है कि भैया मैं तुमको माफ तो नहीं कर सकता, मैं तुमको मार तो नहीं सकता, लेकिन एक काम कर सकता हूं, माफ कर सकता हूं। अब आगे पढ़ दे, अब जो आप पढ़ने जा रहे हो मोस्ट इंपॉर्टेंट संज्ञा है, आपकी बोर्ड परीक्षा में कई बार पूछा गया है, हो सकता है कि आपके पास भी नंबर लग जाए। तो जितना हम इंपॉर्टेंट बता रहे हैं बेटा, यही पढ़ना तो सब है यार, लेकिन इस पर ज्यादा कंसंट्रेशन देना है। क्या देखिए लिखा बेटा, ध्यान से देखो, मोस्ट पुरानी किताब होगी तो लगा होगा, किताब तो है ना सब पास, पुरानी किताब है लगा होगा, नई किताब है तो उसको लगा लो, क्यों बहुत खतरनाक है। यानी कि अब यहां से शुरू हुआ पूरा बच्चा है, मैग्निविटी एंड मर्सी, दयालुता और दया, मैग्निविटी एंड मर्सी, मैग्निविटी माने दयालुता, मर्सी माने दया, वर द नोबलेस्ट एट्रीब्यूट्स ऑफ मैन। नोबलेस्ट माने सबसे आदर्श, एट्रीब्यूट्स माने गुण, वर्चू वर्चू गुण ऑफ मैन। दया और दयालुता आदमी के सबसे आदर्श गुण होते हैं। तो वर लगा है, अरे भैया हरामी पीस बनना, हरामी पीस वाले जमाना आ जाए, एक दूसरे के साथ मर्डर करने के चक्कर में रहे, तो इसलिए यहां पर लगाया लिखने, दया और दयालुता आदमी के सबसे आदर्श गुण होते हैं। इन द एक्सरसाइज ऑफ दीज हाई क्वालिटीज, एक्सरसाइज माने प्रयास अभ्यास, अरे एक्सरसाइज नहीं करते हो आप, दीज हाई क्वालिटीज इन उच्च गुणों, इन उच्च गुणों के अभ्यास से, इन उच्च गुणों के प्रयोग से, आई कुड रिकवर माई प्रेस्टिज, प्रेस्टिज माने इज्जत, अरे प्रेस्टिज कुकर नहीं सुने हो, तो इज्जत का इज्जतदार घरों में जो कुकर है दैट इज कॉल्ड प्रेस्टिज कुकर, तो यहां कुकर नहीं है, प्रेस्टिज माने इज्जत। नंबर इन उच्च गुणों के प्रयोग से मैं अपनी इज्जत को दोबारा प्राप्त कर सकता था, रिकवर कर सकता था, मतलब दोबारा प्राप्त कर सकता था। लेखक कर कि दया और दयालुता ये आदमी के सबसे अच्छे गुण होते हैं। इन उच्च गुणों के प्रयोग से, इन उच्च गुणों के अभ्यास से, लेखक कराया कि मैं अपनी इज्जत को दोबारा प्राप्त कर सकता था। एट प्रेजेंट, वर्तमान समय में, आगे कहा ना एट प्रेजेंट, तो प्रेजेंट टेंस नहीं लिखा, वर्तमान में यानी जिस समय की घटना है, वर्तमान में क्या पोजीशन दी जाता है, एट प्रेजेंट को क्लियर करना है, इसीलिए इंपॉर्टेंट है। कहां क्यों इंपॉर्टेंट है,
क्योंकि एट प्रेजेंट का क्या भाव है बताइए, कल्पना करिए डिब्बे में क्या हो रहा था, गाड़ी के डिब्बे में क्या हो रहा था कल्पना करिए। लेखक महोदय एक नाराज सांड की तरह याद है, और एक विशाल पवन चक्की की तरह भान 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 मच्छर के पीछे भाग रहे थे, यही एट प्रेजेंट है याद है, क्या करने के लिए, मारने के लिए। एट प्रेजेंट माने वर्तमान में, वर्तमान क्या है, वर्तमान में कल्पना करो डिब्बे में लेखक और महोदय के बीच में क्या स्थिति थी, लेखक महोदय एक नाराज सांड की तरह और एक विशाल पवन चक्की रूपी प्राणी की तरह मच्छर के पीछे भनभन भनभन भाग रहे थे उसको मारने के लिए। तो वर्तमान में एट प्रेजेंट आई वाज ए रेडिकुलस फिगर, मैं एक हास्यास्पद वस्तु बन गया था, रेडिकुलस माने हास्यास्पद, फिगर माने वस्तु, ए थिंग फॉर लाफ्टर, लाफ्टर माने हंसी, हंसी का पात्र बन गया था, ए थिंग फॉर लाफ्टर हंसी का पात्र बन गया था। एंड दर्शन उपहास, दर्शन माने उपहास, उपहास का पात्र बन गया था। इसका मतलब क्लियर करो, जिस समय लेखक महोदय मच्छर के पीछे एक नाराज सांड की तरह और एक विशाल पवन चक्की रूपी प्राणी की तरह भन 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 भाग रहे थे उस समय लेखक महोदय एक हास्यास्पद वस्तु बन गए थे, हंसी के पात्र बन गए थे, उपहास के पात्र बन गए थे। बाई बीइंग मर्सीफुल, दयावान होकर के आई कुड रीअसर्ट, मैं दोबारा प्राप्त कर सकता था, रीअसर्ट माने दोबारा जुड़ सकता था, दोबारा प्राप्त कर सकता था। द मॉरल डिग्निटी ऑफ मैन, मॉरल माने नैतिक, डिग्निटी माने पद या सम्मान, मैं नैतिक सम्मान, ऑफ मैन माने आदमी, मैं आदमी के नैतिक सम्मान को दोबारा प्राप्त कर सकता था। एंड गो बैक टू माई कॉर्नर विथ ऑनर, और सम्मान सहित, ऑनर माने सम्मान सहित डिब्बे के अपने कोने में वापस जा सकता था। आई विड्रॉ द सेंटेंस ऑफ डेथ, आई सेड, मैंने कहा कि हे मच्छर महोदय मैं मृत्युदंड वापस लेता हूं, सेंटेंस ऑफ डेथ मृत्युदंड, मृत्यु का वाक्य मतलब लिखा जाता ना मृत्युदंड, मृत्युदंड दिया गया था, मृत्यु का वाक्य यानी कि मृत्युदंड, मैं मृत्युदंड विथड्रॉ करता हूं मतलब वापस लेता हूं। रिटर्निंग टू माय सीट, अपनी सीट पर वापस आते हुए मैंने मच्छर से कहा, रिटर्निंग टू माय सीट, अपनी सीट पर वापस आते हुए मैंने कहा कि हे मच्छर महोदय मैं मृत्युदंड वापस देता हूं, आई कैन नॉट किल यू, मैं तुमको मार तो नहीं सकता, बट आई कैन रिप्राइव यू, रिप्राइव माने माफ करना, लेकिन मैं तुम्हें माफ कर सकता हूं, आई डू इट, मैं यह काम करता हूं। यानी लेखक ने डिब्बे में मच्छर को माफ कर दिया। हिंदी समझा गई, साधिकट शुरू करें फिर से, तो ध्यान सुनो रे। एजी गार्डनर के अनुसार दया और दयालुता आदमी, जो अंग्रेजी बोल रहे हैं उसके हिंदी ध्यान सुनो, सुन रहे हो नहीं, कंसंट्रेट हियर, जो अंग्रेजी बोल रहे हैं उसकी हिंदी तभी मैं हो जाएगा। एजी गार्डनर के अनुसार दया और दयालुता आदमी के सबसे अच्छे गुण होते हैं, इन गुणों के प्रयोग से, इन उच्च गुणों के प्रयोग से लेखक अपनी इज्जत को दोबारा प्राप्त कर सकता था। जिस समय लेखक महोदय डिब्बे में मच्छर के पीछे एक नाराज सांड की तरह और एक विशाल पवन चक्की रूपी प्राणी की तरह भन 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 भाग रहे थे उस समय लेखक महोदय हंसी के पात्र बन चुके थे, हास्यास्पद वस्तु बन गए थे, उपहास की चीज बन गए थे। दया के रास्ते को अपनाकर लेखक मानवता के नैतिक सम्मान को दोबारा प्राप्त कर सकता था,
और सम्मान से अपनी सीट पर वापस जा सकता था। तो अपनी सीट पर वापस आते हुए लेखक ने कहा, किससे? पाठक से, मच्छर से। अपनी सीट पर वापस आते हुए लेखक ने मच्छर से कहा कि हे मच्छर महोदय, मैं मृत्युदंड अपना वापस लेता हूं। मैं तुम्हें मार तो नहीं सकता, लेकिन एक काम कर सकता हूं, माफ कर सकता हूं। इतना कहकर लेखक ने डिब्बे में मच्छर को माफ कर दिया। केवल पक्का कॉन्फिडेंस बोले शुरू करें तो ध्यान से लौटा लेंगे। देखो, इन द ओपिनियन ऑफ द राइटर एजी गार्डनर, मर्सी इज द बेस्ट क्वालिटी ऑफ ह्यूमन बींग। पाठक से बहुत सरल समझे बेटा, तब समझो पाठक पढ़ा रहे। इन द ओपिनियन ऑफ द राइटर एजी गार्डनर, मर्सी इज द बेस्ट क्वालिटी ऑफ ह्यूमन बींग। मर्सी वाले पाठ पढ़ाया गया होगा विलियम शेक्सपियर, याद है? तो इन द ओपिनियन ऑफ द राइटर एजी गार्डनर, मर्सी इज द बेस्ट क्वालिटी ऑफ ह्यूमन बींग। बाय यूजिंग द पथ ऑफ मर्सी ही कुड रिकवर हिज ऑनर एंड प्रेस्टीज। नोट, बाय अडॉप्टिंग दीज हाई क्वालिटीज ही कुड रिकवर हिज ऑनर एंड प्रेस्टीज। व्हाइल द राइटर वॉज रनिंग आफ्टर द मॉस्किटो लाइक एन एंग्री वन एंड ए ह्यूज विंडमिल ऑफ क्रिएचर, he had become the subject of laughing satire derision and ridicule, Now, by adopting the path of mercy he could regain the moral dignity of man and go back to his seat in the corner of the compartment. So returning to his seat in the corner of the compartment, the writer told the master that he withdrew the sentence of death. He could not kill him, but he could excuse him. Saying so, the writer A.G. Gardner excused the master in the compartment. इतना कहकर लेखक ने डिब्बे में मच्छर को क्या कर दिया? माफ कर दिया। एक बार प्रश्न सुनते बेटा, पहले हिंदी फिर बताएंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसके पहले जितने लड़के मोबाइल देख रहे हैं, पाठक का लेक्चर सुन रहे हैं, पहला काम यह है कि उसे लाइक करें। लाइक करो, नहीं पढ़ा क्या करोगे? लाइक करिए। आप जो नए लड़के हैं उनको सलाह देते हैं कि ये जो है सब्सक्राइब भी करें, तब जाकर के पाठक का मनोबल बढ़ता है। जितनी संख्या हम उस पर देखते हैं उसी आधार पर हम आपको जैसे जैसे संख्या बढ़ाओगे वैसे वैसे आपको मौज हो रही, पक्का है, गारंटी लेते हैं। आप किसी शीर्षा ने करना, कुछ दोस्त हम पठकवा का नाम क्यों बताए, हम खुद ही अकेले जो है इसका लाभ लें, नहीं। आपने सुना होगा, बेरे कृते वर्धतेव नित्यं विद्याधनं सर्वधनं प्रधानम्। इसको जितना बे करोगे उतना ही फैलेगी, उतना ही आपका भी लाभ होगा, क्योंकि तब कंपटीशन होगा कि यार वो इतना तैयार किया तो हम भी, इससे अच्छा। तो जब यह भावना आएगी तो निश्चित है कि रेस में नंबर एक पे आओगे। इसलिए हमारे पास सुना ना, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो। तो जब संख्या हम देखेंगे कि हमारे ज्यादा से ज्यादा विद्यार्थी सुन रहे हैं तो हमारा मनोबल बढ़ता होगा, तो हमारा लेक्चर जो है और भी जोरदार होता है। ए वर्ड इज एनफ ट्वाइस, बुद्धिमान के लिए सारा काफी है। अरे पढ़ रहेगा तो बुद्धिमान तो हो गई, घरा थोड़े हो पाठक की तरह, पक्का शुरू करें। हाँ, लेखक एजी गार्डनर के विचार में दया जो है मानव का सबसे आदर्श गुण है। उच्च इन गुणों को, दया के गुण को अपना करके लेखक अपनी इज्जत को दोबारा प्राप्त कर सकता था। जिस समय लेखक महोदय मच्छर के पीछे एक नारा सांड की तरह
और एक विशाल पवन चक्की रूपी प्राणी की तरह भन भन भाग रहे थे। उसको मारने के लिए उस समय लेखक महोदय हंसी के पात्र बन चुके थे, हास्यास्पद वस्तु बन चुके थे, उपहास की वस्तु बन चुके थे। दया के रास्ते को अपनाकर लेखक मानवता के नैतिक सम्मान को दोबारा प्राप्त कर सकता था और अपनी सीट पर वापस सम्मान पूर्वक वापस जा सकता था। तो अपनी सीट पर वापस आते हुए लेखक महोदय ने मच्छर से कहा, समझ लो मच्छर से कहा कि हे मच्छर महोदय, हंसी वाली बात है ना, हे मच्छर महोदय, मैं अपना मृत्युदंड वापस लेता हूं। मैं तुम्हें मार तो नहीं सकता लेकिन एक काम कर सकता हूं, माफ कर सकता हूं, यानी क्षमा सोवती उस भुजंग को जिसके पास गरल हो, उसको क्या जो दीनहीन खुद स्वयं विनीत सरल हो, माफ कर दिया। इतना कहकर लेखक ने डिब्बे में मच्छर को क्या कर दिया, माफ कर दिया। जब नहीं मार पाए तो कह रहे हैं कि माफ कर दिया। गुस्सा मैट ध्यान सुनो, इन द ओपिनियन ऑफ द राइटर एजी गार्डर मर्सी इज द बेस्ट क्वालिटी ऑफ ह्यूमन बींग। By being merciful, he could recover, he could. अरे यार, in the opinion of the writer A.G. Gardner, mercy is the best quality of human beings. By being merciful, he could recover his honor and prestige. While the writer was running after the mosquito, like an angry bull and a huge windmill of creature, he had become the subject of laughing, satire, derision and ridicule. By adopting the path of mercy, he could recover the moral dignity of man and go back to his seat in the corner of the compartment. So returning to his seat in the corner of the compartment, the writer told the master that he withdrew the sentence of death. He could not kill him, but he could excuse him. Saying so, the writer A.G. Gardner excused the master in the compartment. पहले बड़ा बड़ा कुछ, एक बार फिर सुनते बड़ा। अब पाठक के लिए ध्यान सुनो। In the opinion of the writer A.G. Gardner, mercy is the best quality of human being. Mercy is the noblest quality of human being. By being merciful, he could recover his honor and prestige and ijjat. While the writer was running after the mosquito like an angry bull and a huge windmill of creature, he had become the subject of laughing, satire, derision and ridicule. By adopting the path of mercy, he could reassert the moral dignity of man and go back to his seat in the corner of the compartment. Returning to his seat in the corner of the compartment, the writer told the master that he could not kill him, but he could excuse him. Saying so, the writer A.G. Gardner excused the master in the compartment. आ गया वो समय, पक्का तीन बार हो गया, तीन बार अंग्रेजी और तीन बार हिंदी समझो यार, तब हो नहीं यार, पांच बार हो गया। कुछ लड़कों को बड़ा सिखा जाए कि सर जी हमारे पापा घर पर नहीं रहते, उस समय जब आप पढ़ाते हो मोबाइल घर पर रहता नहीं, ऑफिस से आने में उनको देर हो जाती है। कुछ लड़के गांव वाले हैं, वो कह रहे हैं कि सर जी हम खेत में उस समय काम कर रहे होते हैं। देखो बड़ा समस्याएं कुछ आती हैं सबके सामने। हम आऊँ गाँव में, कह यार बिलैती बाबू नहीं पक्के देहाती हैं। अब गांव में पढ़े हुए हैं, होता था नहीं, तुम सोचो हम ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी पढ़ के आए। मैम गांव के मनई ज्यादा बुद्धिमान होते हैं, गांव में
समस्याएं आती होता है इसको हमेशा मालूम है, लेकिन अब आप समझो हमारी भी समस्या समझो भाई, लेक्चर तो हमें एक बार देंगे ना, ठीक है। तो इसके लिए आपको जिनकी जिनके सामने टाइम की समस्या है उनके लिए सलाह देते हैं। एक इसमें है मेंबरशिप, उसके लिए 159 रुपीज आपको जमा करना है एक महीने के लिए। जब आपको मौका मिले, जितनी बार मिले उतनी बार देखो, एक महीने के लिए आप बिल्कुल स्वतंत्र हुआ। अरे यार, कहीं कोचिंग वोचिंग पढ़ने जाते हो तो हमारे समय से इससे ज्यादा फीस देते हो अध्यापक, अंग्रेजी वाले अध्यापक इससे ज्यादा फीस देते हो यार, झूठ ना बोलो, सही तारे हो ना, सही तारे ना। तो अब इससे सीधे समझो, पठकवा खड़ा है बोर्ड पे, ये देखो बोर्ड है, पाठक बोर्ड खड़े हैं, आपको जैसे कक्षा बोलते हो ना उसी ढंग से यहां पढ़ा रहे। आगे आने वाले समय में हम सीधे लिव आपसे मुखातिब हो गए, जैसे मोदी योगी जो है डायरेक्ट नहीं बात करते, योगी जो है गांव के लोगों से बात करते हैं, वह भी हम जाएंगे, लेकिन थोड़ा भी टाइम लगेगा। टाइम इसलिए लग रहा है अभी लड़के उतने ज्यादा है नहीं, जब ज्यादा लड़के हो जाएंगे तो हम सीधे लिव पढ़ाएंगे, और जो क्वेश्चन हो चैनल से आप पूछना, सब देवी जी का आशीर्वाद है जो बताएंगे दिमाग में, हम तो बताए लंट है, सब माता जी देवी जी करते हैं, देवी जी भक्त बनना, ठीक है, हमारी बात समझे ना, तो आपको आएगा। अब इसके लिए इतना कष्ट करना पड़ेगा कि 159 रुपीज जमा करके आप मेंबरशिप ले लें, और एक महीने के लिए चाहे जब आपको मौका मिले उसको पढ़ें, नोट्स बनाएं, ठीक है। और जब हम लिख पढ़ाएंगे तो भी आपको, आप स्वतंत्र होंगे, जो क्वेश्चन आप पूछना चाहेंगे पूछेंगे, ईश्वर की दया से बता रहे, ठीक है, ईश्वर कृपा होगी तब, हम तो कर रहे हैं साफ साफ, लेकिन मौजा रही समझ में आ रहा है नहीं पक्का। तो जिनको समस्या बेटा वो कर ले, बाकी हम पढ़ाइए, आप उससे निराश ना हो। और अगर पाठक को फॉलो करते हो तो बोर्ड परीक्षा में आपको ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, केवल अंग्रेजी के लिए, बाकी विषय हम नहीं पढ़ाते बेटा, ठीक है, अंग्रेजी की आपको टेंशन नहीं लेनी पड़ेगी, यह पाठक का चैलेंज है, ठीक है। लेकिन हाँ, रेगुलरिटी आप करनी चाहिए, और इंटर ही नहीं बेटा, हम बता रहे हैं जीवन समझ जाएगा, ठीक है, क्योंकि ग्रामर भी पढ़ा रहे हैं, समझ आता रहे ना, ग्रामर वाला सभी लोग देख रहे हैं, ऑफिस ऑफिस से पापा, जब लड़का शिकायत किया पापा ऑफिस से जाते तो उसको तो 9 बजे तैयार, पापा 9 बजे कहाँ ऑफिस में होंगे, तो झूठ बोल रहे हैं ये। हाँ, 5 बजे वाला मानते हैं कि भाई कभी कोई कोई ऑफिस देर से छुटता है, गाँव वाले जो बच्चे हैं उनके लिए भी, उनको भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, 159 रुपीज जमा करके मेंबरशिप ले लें, कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि फीस जो आप कोचिंग देते हो उससे बहुत कम है। आई रिकमेंड, अगला देखिए, मच्छर को माफ कर दिया, क्या लिखा बेटा, आई टुक अप माई पेपर, मैंने अपना समाचार पत्र उठाया, एंड ही केम एंड सेट ऑन इट, वह आया, पाठक आया, मच्छर आया, वह आया और उसी समाचार पत्र पर बैठ गया, देखो यह समाचार पत्र है, ऐसे लेखक महोदय पढ़ने लगे और उसी समाचार पत्र पे ही आग बैठ गए, समझ नहीं रहे हो क्या करा, मच्छर का ये कहना है कि लंट हो भी, तुम पीछे पीछे भाग रहे तब तुम्हारे पास आ गए, मारो मार के दिखाओ, नहीं, आई टुक अप माई पेपर, मैं अरे खेल खेल रहा था ना, तो तुम खेल में डिस्टर्ब कर रहे तो पढ़ने लगे, तो आकर के वहीं बैठ गया, अरे ऊपर खेल हो रहा था तो ये खेल हार करके आकर के पेपर पढ़ने लगे, अब उसका तो आनंद है खेलने में, तो आकर के इनको पढ़ने में डिस्टर्ब कर रहा, उसी के ऊपर आकर बैठ गया, काम मत दिखाओ बच्चों, तो तुम्हारे पास आ गए, ठीक है, आई टुक अप माई पेपर, मैंने अपना समाचार पत्र लिया, एंड ही केम एंड सेट ऑन इट, और आया उसी पर क्या हो गया बैठ गया, फूलिश फेलो, मूर्ख सहयात्री, आई सेड, मैंने कहा, किसने कहा, लेखक ने कहा कि मूर्ख सहयात्री, यानी मच्छर को मूर्ख सहयात्री समझ करके लेखक कहता है कि यू हैव डिलीवर्ड योर सेल्फ इन टू माई हैंड, यू हैव डिलीवर्ड माने तुमने समर्पित कर दिया, योर सेल्फ माने अपने आप को, इन टू माई हैंड माने मेरे हाथों में, तुमने मेरे हाथों में अपने आप को समर्पित कर दिया, आई हैव,
अब मुझको कुछ नहीं करना है, आई हैव नथिंग टू डू, मुझको कुछ नहीं करना है, बट टू गिव, बल्कि देना है। दिस माने इस रेस्पेक्टेबल, माने सम्मानित, वीकली माने साप्ताहिक, आर्गन ऑफ ओपिनियन, आर्गन ऑफ ओपिनियन। अच्छा बताओ राय, किसी की राय कहां की, आर्गन माने अंग, ओपिनियन माने राय, किसी की राय किसमें की जाती है, पत्रिका वगैरह में, साप्ताहिक पत्रिका में। तो लिखा ना आर्गन ऑफ ओपिनियन माने जिसमें ओपिनियन लिखी जाती हो, दैट इज कॉल्ड आर्गन ऑफ ओपिनियन। मुझे इस सम्मानित साप्ताहिक पत्रिका को एक स्मैक देनी है, स्मैक माने टक्कर, स्मैक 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 या नहीं यार, स्मैक माने अरे वो होकर तो वही है, जब पी लेते हैं स्मैक तो टकराता नहीं, तो स्मैक माने टक्कर देना। मुझे एक टक्कर देना है ऑन बोथ द कवर्स, इस सम्मानित साप्ताहिक पत्रिका के दोनों कवर पर, दोनों कवर देख रहे हो ना, अरे यार देख रहे हो, दोनों कवर पर एक टक्कर देनी है, एक टक्कर देनी है। एंड यू आर ए कार्ड्स, कार्ड्स माने डेड बॉडी, मृतक शरीर, तुम एक मृतक शरीर हो जाओगे, नीटली सैंडविच, साफ साफ चटनी बन जाओ। अरे यार सैंडविच खाते, सैंडविच में चटनी, चटनी नहीं जानते हो, सिली लोढ़ा पीछे नहीं जाते, चटनी चटनी सैंडविच, साफ साफ चटनी बन जाओगे, विटामिन एंड आर्टिकल ऑन पिस्टर्स एंड अदर ऑन द मॉडेस्टी ऑफ मिस्टर ह्यूजेस। दो हेडिंग है थोड़ा, देखो इधर मित्र, समाचार पत्रिका यह है साप्ताहिक, एक तरफ हेडिंग पढ़ी थी क्या पीस ट्रैप ट्रैप्स, और दूसरी तरफ हेडिंग पढ़ी थी द मॉडेस्टी ऑफ मिस्टर ह्यूजेस। यह अंग्रेजों के यहां के एक प्रधानमंत्री थे, बहुत विनम्र स्वभाव थे उनके लिए। इन दोनों हेडियों के बीच में पीस ट्रैप और द मॉनेस्टी ऑफ मिस्टर ह्यूजेस, इन दोनों हेडियों के बीच में तुम साफ साफ चटनी बन जाओगे। इतना समझ आ गया पक्का? क्या कहा थोड़े शुरू करें, मिस्टर ह्यूजेस था ना अंग्रेजों के यहां, हाँ तो बताया ना आपको कि एक तरफ तो पीस ट्रस्ट, पीस माने शांति, ट्रस्ट माने जाल, शांति का जाल, एक तरफ पीस ट्रस्ट का शांति, दूसरी तरफ द मॉडेस्टी ऑफ मिस्टर ह्यूजेस। तो मिस्टर ह्यूजेस जो है ऑस्ट्रेलिया यानी कि अंग्रेजों के यहां के एक क्या थे, प्राइम मिनिस्टर थे, बहुत ही विनम्र स्वभाव थे। तो ये दो हेडिंग पड़ी थी उस समाचार पत्रिका में, पत्रिका में इन दोनों हेडियों के बीच में तुम साफ साफ चटनी बन जाओ। चलो शुरू करें, ऊपर देखो डिब्बे में मच्छर को अपाटक बोलेंगे, सब्जा सब्जा देखो माया जा नहीं सब्जा, डिब्बे में मच्छर को माफ करने के बाद लेखक एजी गार्डनर अपनी सीट पर वापस आए, समाचार पत्र लेकर के पढ़ने लगे। उसी समय वह मच्छर आया और उसी समाचार पत्र पर बैठ गया जिसको लेखक महोदय पढ़ रहे थे। मच्छर को मूर्ख सयात्री संबोधित करते हुए लेखक कहता है कि हे मच्छर महोदय, तुमने अपने आप को मेरे हाथों में समर्पित कर दिया है, मुझे अब कुछ नहीं करना है, बल्कि इस सम्मानित साप्ताहिक आर्गन ऑफ ओपिनियन माने पत्रिका, मुझे इस सम्मानित साप्ताहिक पत्रिका के दोनों कवर पर, दोनों कवर पर एक टक्कर देनी है और तुम साफ साफ मृतक शरीर बन जाओगे। तुम साफ साफ चटनी बन जाओगे, पीस ट्रैप्स और द मॉडेस्टी ऑफ मिस्टर ह्यूजेस, इन दोनों हेडियों के बीच में। अरे कभी कभी रात हो तो पढ़ते रहते हो तो मच्छर यहां आ जाता है तो पन्ना पड़ जाते हो, उधर जाता ना,
तो चटनी ऐसा नहीं कह देता, तो तुम साफ साफ चटनी बन जाओगे इन दोनों भेड़ियों के बीच। ठीक है, इतना समझ आ गया? ध्यान सुनो, हाँ थोड़ा ध्यान सुनो, अंग्रेजी बोल रहे हैं पूरे ग्रामर लिखोड़ा। Having excused the master, the writer A.G. Gardner came back to his seat in the corner of the compartment and taking the newspaper in his hand, he started to read it again. In the meantime, his fellow traveler came and sat on the newspaper which was being read by him in the compartment. So addressing the master as a foolish fellow, the writer A.G. Gardner said that he had presented himself in his hand. Now he had to do nothing but strike both the covers of that respectable weekly magazine and he would be turned into a dead body. He would be like a sandwich in between the two articles, Peace Traps and the Modesty of Mr. Hughes, which were published in the newspaper on that week. उस समय एक बार प्रश्न कर, डिब्बे में मच्छर को माफ करने के बाद लेखक अपनी सीट पर वापस आए और समाचार पत्र हाथ में लेकर के पढ़ने लगा। उसी समय मच्छर आया और उसी समाचार पत्र पर बैठ गया जिसको कि लेखक महोदय डिब्बे में पढ़ रहे थे। मच्छर को मूर्ख सयाती संबोधित करते हुए लेखक ने कहा कि हे मच्छर महोदय, तुमने अपने आप को मेरे हाथों में समर्पित कर दिया है, मुझे अब कुछ नहीं करना है बल्कि इस सम्मानित साप्ताहिक पत्रिका के दोनों कवर पर एक टक्कर देनी है और तुम साफ साफ एक मृतक शरीर बन जाओगे, तुम साफ साफ चटनी बन जाओगे। पीस्टर्स और द मॉडेस्टी ऑफ मिस्टर ह्यूजेस, इन दोनों हेडियों के बीच में तुम साफ साफ चटनी बन जाओगे जो हेडिंग उस हफ्ते उस समाचार पत्रिका में प्रकाशित की गई थी। एक तरफ हेडिंग क्या थी? पीस्टर्स। दूसरी तरफ हेडिंग क्या थी? द मॉडेस्टी ऑफ मिस्टर ह्यूजेस। एक आओ तो लैंग्वेज देखो बनाते बड़ा, and sat on the newspaper which was being read by him in the compartment. So addressing the master as a foolish fellow, the writer A.G. Gardner said that he had presented himself in his hand. Now he had to do nothing but strike both the covers of that respectable weekly magazine and he would be turned into a dead body. He would be turned into a dead body. He would be like a sandwich. अरे यार चटनी। He would be like a sandwich in between the two articles, Peace Traps and the Modesty of Mr. Hughes, which were published in the newspaper on that week. इतनी बात कहा पक्का हो गया समझ गए? एक बार बोल दे पक्का आगे आ रहा। जब पाठक पढ़ा तुमको लगी जैसे हिंदी बोल रहे, थोड़ा ग्रामर तो देना पड़ेगा। जो पढ़ाते हैं ग्रामर पढ़ते हो ना परफेक्ट पार्सल पढ़ा होगा, प्रेजेंट पार्सल पढ़ा होगा। देखो ये लैंग्वेज बना रहे, देखो हैविंग एक्सक्यूज द मास्टर द राइटर एजी गार्डनर केम बैक टू हिज सीट इन द कॉर्नर ऑफ द कंपार्टमेंट टेकिंग द न्यूज पेपर इन हिज हैंड
he started to read it again. In the meantime, his fellow traveler came and sat on the newspaper which was being read by him in the compartment. I had seen the master as a police fellow. The writer A.G. Gardner said that he had presented himself in his hand. Now he had to do nothing but strike both the covers of that respectable weekly magazine, and he would be turned into a dead body. He would be like a sandwich in between the two articles, Peace Stress and The Modesty of Mr. Hughes, which were published in the newspaper on that week. इतना आनंद दावड़ पक्का। तो इसे आप अगर अच्छा लगा हो तो शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी बजाएं, जितना अपने दोस्तों को बता सकते हो। इस चैनल का नाम दोस्तों को बताओ, उतनी संख्या बढ़ेगी और उतना ही ज्यादा पाठक मौज ले आएंगे। साफ साफ बात है। ओके, थैंक यू।